तो हेलो गाइस, आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि अपना मनपसंद सॉन्ग को अपना रिंगटोन पे कैसे सेट करें, बिना एप्लीकेशन के कॉलर रिंगटोन कैसे लगाएं। तो चलिए बिना देर किए हुए स्टार्ट कर लेता हूँ मैं। सबसे पहले आप लोगों को जाना है म्यूजिक वाला एप्लीकेशन में चले जाना है। उसके बाद आपको कोई सा भी जो सॉन्ग आपको पसंद है वो सॉन्ग ले लेना है। उसके बाद थ्री लाइन वाले पे क्लिक करना है और यहाँ पर आप लोग के सामने एक सेट एज रिंगटोन दिया हुआ है, उस पर क्लिक करना है। उसके बाद जो सिम में आप लगाना चाहते हैं, अलार्म में सेट करना चाहते हो लगा सकते हैं। मैं कॉलर रिंगटोन में लगाना चाहता हूं तो आपको जो सिम में लगाना हो सिम पे क्लिक करना है। मैं सिम 1 पे लगा लेता हूं। ये देखिए आपके सामने लग चुका है। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू मेरे भाई।